विदिशा गंच बासौदा में क्रिशी उपज मंडी समिती के अधिकारियों का एक दल ग्राम गंच स्थित रुशब ट्रेडर्स की गोदाम पर पहुचा और जाच परताल की गोदाम में अनाज भंडारन का पंचनामा बनाया गया मंडी अधिकारी शम्भू सिंग के नेतरित्व में जाच दल ने मीडिया को बताया की विगत दिवस जाच के लिए आय थे लेकिन गोदाम बंद मिली थी जब आज अनाज गोदाम खुली तब इसमें अनाज भंडारन की जाच की है श्री शम्भू सिंग ने बताया की 27.5 कुंटल, 307.5 कुंटल, मतर 7.5 कुंटल, मक्का 6 कुंटल, ज्वार 11 कुंटल, धना 1.2 कुंटल, जो की कुल करीब 631 कुंटल मातरा का अनाज गोदाम में मिला है मंडी अधिकारियों ने मीडिया को बताया की, अब हम इस स्टॉक की जाच रुशब ट्रेडर्स की मंडी खरीद से मिलान करेंगे, अगर कोई भी गरबड़ी पाई गई, तब मंडी टैक्स का 5 गुना टैक्स व्यापारी से वसूला जाएगा उलेखनी है कि, विगद दो विसस पूर्व नागरिकों को इस अनाज गोदाम में शास्किय चावल रखे होने की सूचना प्राप्त होई थी, जिसकी शिकायत जिले के कलेक्टर उमाशंकर भारगव, वह SDM विजयराय को की गई थी, जिसके बाद विगद दिवस चार विभ प्राप्त जानकारी और सूत्रों की माने तो, विगत रात्री में व्यापारी ने मौके का लाब उठाते हुए, गोदाम में रखे चावल के भंडारन को गायब कर दिया, लेकिन अन्य अनाज को गायब नहीं कर पाया, व्यापारी पर आरोप लग रहे थे कि, वह चावल का अवैद कारोबार करता है, क्योंकि मंडी एक्ट के अनुसार मंडी समिती का कोई भी व्यापारी, चावल का व्यापार नहीं कर सकता है, ना तो चावल खरीच सकता है, ना ही चावल बेच सकता है, सूत्रों के अनुसार, गोदाम में बड़ी मात्रा में खाली बोरी जरूर म जाज कर रही है जाज करने वाले लोगों ने अग्यात ट्रेक्टर ट्राली की सूचना डायल एक सौ को दी जिसके बाद डायल एक सौ के अधिकारियों ने अग्यात ट्रेक्टर ट्राली को देहात थाने ले गए प्राप्त जानकारी वखबर लिखे जाने तक ट्रेक्टर ट्राली देहात थान यह कहां से आया कोन लाए तर पता नहीं लेबर की शुर्ति हुई हम लोग सब लोग खाना चाने के लिए वेड़ गाई तो यह पता नहीं हमाई लिए कप खुला तो हम लोग आप लोग आए जब हमसे चला कि कुई टक्टा खड़ा हुगा यादमी यह टेक्टर में माल भरा ह आपको नहीं पता यह टेक्टर किसका है यह जी नहीं पता है माल क्या है यह भी नहीं पता है यह पर आपने इसकी सूचना पुलिस को दिया है विदिशा मध्य प्रदेश से भयालाल धाकर की रिपोर्ट देखते रहिए आपका अपना चैनल आंचले खबरें अपनों की खबर आप तक झाल आपका झाल धापका यह जी नहीं पता है झाल झाल झाल